स्पोर्ट मशीन, बैटरी स्पोर्ट मशीन। क्लच, मशीन की क्लच है। सिंगल फेस मशीन कंप्रेसर, ये इसका मीटर है। ये हेड है, जब बैटरी इसके नीचे लगाते हैं तो स्पोर्ट होती है। ये इसके कुछ मैनुअल सेटिंग। ये इसका कंप्रेसर कम ज़्यादा करने के लिए और ये प्रेशर टाइट करने के लिए। ये सेटिंग है मशीन को ऊपर नीचे करने के लिए, दोनों इधर ही है। जो हमारा बाहर कंप्रेसर रखा हुआ है उस कंप्रेसर से ये चलता है। दोनों मशीन इसी से चलती हैं। ये हमारी बैटरी की लाइन है, इस टाइम बंद है। ये हमारी BMS लगी हुई है, 1 एम्पियर BMS, 500 mAh बैटरी है। ये 1 एम्पियर BMS ये बैटरी पे लगता है, 500 mAh।